बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम एक बार फिर करवटें बदलने जा रहा है। कहीं गहरे बादल, कहीं गिर चमक के तूफ़ान, जबकि बाज़ इलाकों में बारिश के इम्कानात बन सकते हैं। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिर बल्गिस्तान के कई इलाकों में बादलों की सरगर्मियाँ देखी जा सकती हैं, जबकि सिंध और बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में मौसम निस्बतन खुश्क रहने का इम्कान है। लेकिन सवाल ये है कि बारिश का सबसे ज़्यादा इम्कान किन इलाकों में है। कराची, हैदराबाद, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा और दीगर बड़े शहरों में मौसम कैसा रहेगा। आज की वीडियो में पूरे पाकिस्तान की तफसीली मौसम की सूरत हाल को आपको बताएंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में हम इन इलाकों का भी जिक्र करेंगे जहां गिर चमक के साथ बारिश के इम्कान ज़्यादा बन सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपने शहर या गाँव या इलाके का नाम ज़रूर लिखें। सबसे पहले बात करते हैं सिंध के हवाले से, तो कराची समेत साहली इलाकों में मुख्तलिफ मकामात में बादल बन सकते हैं। ठट्ठा, बदीन, सिजावल और में भी मौसम जज़वी तौर पर अबरार रहने के इम्कान है, जबकि बाज़ मकामात पर गिर चमक के साथ बारिश हो सकती है। जनूबी और जनूबी मशरक़ी सिंध में नंगर पार, मिट्टी, उमरकोट और मीरपुर खास के इलाकों में भी बादल बनने के इम्कानात मौजूद रह सकते हैं। अगर थंडर स्टॉर्म पर मजबूत बनते हैं तो चंद मकामात पर बारिश देखने को मिल सकती है। हैदराबाद, टंडो मोहम्मद खान, टंडो ओलियार, जाम शहरों के आसपास के इलाकों में भी बादल की सरगर्मियाँ बढ़ सकती हैं। बाज़ मकामात पर हल्की सी दरमियानी बारिश के इम्कानात बन सकते हैं। इसके अलावा दादू, नवाबशाह, सखर, खैरपुर, लालकाना, शिकारपुर, जकामाबाद, घोटकी, मीरपुर खास, मीरपुर माथेलो, पन्नुआ किल समेत बालाई सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में भी बादल बन सकते हैं। टाइम हर इलाके में बारिश ज़रूर नहीं, बल्कि बारिश के दारोमदार मकामी थंडर स्टॉर्म की शिद्दत पर होंगे। अब बात करते हैं पंजाब के हवाले से, तो पंजाब के बालाई और वस्ती इलाकों में भी बादल की सरगर्मियाँ देखी जा सकती हैं। लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, नारवल, शेखापुर, फैसलाबाद और दीगर इलाकों में बाज़ औक़ात गिर चमक के साथ बारिश के इम्कानात बन सकते हैं। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, अटक, चकवाल, झेलम और मरी के इलाकों में भी बादल बनने और बाज़ मकामात पर बारिश के इम्कानात रह सकते हैं। जनूबी पंजाब में मुल्तान, बावलपुर, देरा गाजी खान, रहीम यार खान, मुजफ्फरगढ़, लिया और बखर समेत मुख्तलिफ इलाकों में भी मौसम जज़वी तौर पर अबरार रह सकता है, जब चंद मकामात पर गिर चमक के साथ बारिश हो सकती है। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ ज़िलों में बादलों की सरगर्मियाँ ज़्यादा रहने के इम्कान हैं। पेशावर, मर्दान, नौशहरा, सवाबी, चारसंद, कोहात में कहीं कहीं बारिश हो सकती है, जबकि सवात, देर, मालाखन, बोनीर, मनसरा, एबटाबाद, शिंगला, बौजोड़ और दीगर बाला इलाकों में बादल के साथ बारिशों के और गिर चमक के इम्कानात मौजूद रह सकते हैं। कश्मीर और गिर बल्गिस्तान के हवाले से बात करें तो आज़ाद कश्मीर, मुजफ्फरबाद, बाग, रावलकोट, कोटली, मीरपुर और इस गर्दनवा में बादल छाए रह सकते हैं और हर बाज़ मकामात पर बारिश के इम्कानात बन सकते हैं। गिलगित बल्गिस्तान में गिलगित, हंजा, नंगर, स्कर्दू, गुजदार, दयामर और दीगर बालाई इलाकों में भी बादल बनने के साथ बारिश के इम्कानात रह सकते हैं। बलूचिस्तान के हवाले से बात करें तो बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में मौसम मुजवी तौर पर खुश्क रहने के इम्कान है। ताइम, कोयटा, ज़ूब, ज़ियारत, लोराई, खुजदार, कल्लात, बारखान और बाज़ शिमाली और मशरक़ी इलाकों में बादल बनने सकते हैं। चंद एक मकामात पर गिर चमक के साथ बारिश भी हो सकती है, जबकि बाकी इलाकों में मौसम ज़्यादातर खुश्क रहने के इम्कान है। नाज़रीन, मजमूई तौर पर देखा जाए तो पाकिस्तान के बालाई और शिमाली और बाज़ वस्ती इलाकों में बादल और बारिश की सरगर्मियाँ